बचत करने के लिए हुआ नुकसान, बहुत भारी नुकसान है ये। तो कुछ लोग क्या करते हैं कि खुद ही से ही रिपेयर करने का कोशिश करते हैं घर पे, जिन्हें कुछ भी जानकारी नहीं होता है। ये आप वॉशिंग मशीन देख रहे हैं गाइस, इसको जो है घर ही में खोला गया है पूरी तरह से। कोई सा साउंड आ रहा था, सैमसंग का फ्रंट डोर का वॉशिंग मशीन है, कुछ साउंड आ रहा था तो घर ही में खोल दिया गया है बिना किसी के जानकारी के। सिर्फ यूट्यूब पे वीडियो देखकर खोला गया है, लेकिन अभी तक सक्सेस नहीं हुआ। ये खोल करके अब फिट करना उनको पता नहीं हो रहा है, या फिर पता नहीं वो टाइम नहीं मिला है, कुछ ऐसा हुआ है तो हमें बुलाया गया है। ओके गाइस, तो आ चुका हूँ। अब आने के बाद जो है इसको देखते हैं क्या हुआ है। जब तक के लिए अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो पसंद आती है तो लाइक कर देना। ओके गाइस, तो हम लोगों का जो मकसद होता है ना वीडियो बनाने का यूट्यूब पे, कि आप देख करके घर में रिपेयर करिए, तो इस तरह से नहीं। हमारा मेन टारगेट होता है जो नए टेक्नीशियन होते हैं उनके लिए होता है, ना ही कि घर में जो बच्चे हैं, जो लड़के हैं, उन लोगों के लिए कि घर में खोल दो। तुम लोग को करना है ना भाई, तो पहले प्रैक्टिकली हम लोग पास आकर के सीखो, उसके बाद आकर के खोल लो, क्योंकि ये 1-2 रुपये का चीज़ नहीं है, हज़ारों का चीज़ है। ओके गाइस, तो मेन वीडियो बनाने का मकसद ये था घर वालों के लिए, जो लोग वीडियो देख करके सोचते हैं कि बना लेंगे, तो इस तरह से नहीं होता है भाई। पहले प्रैक्टिकली करना पड़ता है, किसी का मदद लेना ही पड़ता है। ठीक है गाइस, तो इसको करने के बाद ही मैं बता देता हूँ क्या हुआ था। चलते हैं वॉशिंग मशीन के बैक साइड में, देखते हैं क्या किया गया है। तो ये रहा, बैक साइड पे आ गया हूँ और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है बहुत सारा नारियल का तेल डाला गया है, ताकि साफ्ट जो है ड्रम जो है बाहर निकले, लेकिन वो निकलने का नाम नहीं लिया है। और साफ्ट को देख सकते हैं, जो स्पाइडर का साफ्ट होता है उसको हैमरिंग करके सत्यानाश कर दिया गया। अब तो ये चेंज होएगा ही, भारी खर्चा है। तो मेहरबानी करके आप लोग भी इस तरह से घर पे ट्राई ना करें, किसी का मदद लें। ओके गाइस, वरना इस तरह से हालत हो सकता है। तो फिर मिलते हैं कुछ नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, सी यू, बाय बाय, टाटा।